بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، آج کی اس نشست میں ہم والدین کے حقوق پر گفتگو کریں گے۔ آپ سب کا اس اہم نشست میں دلی استقبال۔ والدین، ان کے حقوق کی بڑی اہمیت۔ اللہ تعالیٰ جو ہمارا مالک ہے، اس نے ہم کو دنیا میں ہمارے والدین یعنی ہماری ماں اور ہمارے باپ کے ذریعے ہی دنیا میں بھیجا ہے۔ چنانچہ قرآن مجید جو انسان کو انسانیت کی معراج پہ لے جاتا ہے، اس کو حسن سلوک اور انسانیت کی تعلیم دیتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کئی جگہوں پر جہاں اپنے حقوق کا ذکر کیا ہے، وہاں ماں باپ کے حقوق کا بھی ذکر کیا ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، اور ہم نے اس بات کا فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو اور اپنے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو۔ کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنے حقوق کا، اپنے احترام کا ذکر کیا، فوراً اس کے بعد والدین کا ذکر کیا۔ اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ والدین کے حقوق کی کتنی اہمیت۔ اور بات بھی فطری ہے، جو شخص اپنے ماں باپ کا احترام نہ کرے، ان سے محبت نہ کرے، ان کی خدمت نہ کرے، ان کا شکر گزار نہ ہو، اس سے آپ کس طرح اس بات کی توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ دوسرے انسانوں کی خدمت کرے گا، دوسرے انسانوں سے محبت کرے گا؟ یہ بات بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے کہ جو انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتا، وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کے بعد دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ ہم کو اپنے ماں باپ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ آپ کو مشہور واقعہ یاد ہوگا کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا۔ اس نے پوچھا، یا رسول اللہ، میرے سب سے اچھے سلوک کا مستحق کون ہے؟ آپ نے کہا، تمہاری ماں۔ اس نے پوچھا، اس کے بعد یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا، تمہاری ماں۔ اس کے بعد پھر اس نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کے بعد؟ آپ نے کہا، تمہاری ماں۔ اور اس کے بعد اس نے جب سوال کیا تو آپ نے کہا، تمہارا باپ۔ مزید اس نے سوال کیا تو اس کے بعد آپ نے کہا کہ تمہارے دوسرے رشتے دار درجہ بدرجہ، جو رشتے دار تم سے جتنا قریب ہے، اس کے ساتھ تم کو اتنی محبت سے پیش آنا چاہیے، اتنا ہی حسن سلوک کرنا چاہیے۔ تو اس طریقے سے ماں کا بہت بڑا درجہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقام پر قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو نصیحت کی کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے اور ان کا شکر گزار ہو۔ خاص طور پر اللہ نے نصیحت فرمائی ہے کہ ایک انسان کو اپنی ماں کا شکر گزار ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ محبت اور حسن سلوک کا حق ادا کرنا چاہیے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ یاد دلاتا ہے کہ اس کی ماں نے تکلیف پر تکلیف، زوف پر زوف اٹھا کر اسے اپنے پیٹ میں رکھا، اور تکلیف اٹھا کر ہی اس کو جنم دیا، اور پھر اس سارے کے سارے پروسیس میں، یہاں تک کہ اس کو 2 سال اس نے دودھ پلایا، حمل اور دودھ پلانے کی مدت تقریباً 2.5 سال اس میں لگ گیا۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے خاص طور سے ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی نصیحت فرمائی۔ باپ کے بارے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل کے ساتھ ہم کو بتایا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ باپ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے، اور ماں کے بارے میں ایک جگہ فرمایا، تمہاری جنت تمہاری ماؤں کے تلے۔ یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کی نافرمانی کرنا اور ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرنا، اس کو تم پہ حرام کر دیا۔ پھر دیکھیں، یہ بھی فرمایا کہ خالہ ماں ہی جیسی ہوتی ہے، لہٰذا ماں کے بعد خالہ کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا چاہیے۔ تو تمام رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک ہو، صلہ رحمی کریں ہم، قطع رحمی نہ کریں، یعنی رحم کے جو رشتے ہیں ان کا جو حق ہم پر عائد ہوتا ہے ادا کریں، لیکن سب سے بڑا حق ان میں ماں باپ کا ہے، اور اس میں بھی ماں کا بہت بڑا ہے۔ کچھ فقہا نے اور کچھ علماء نے اس طرح کی تشریح کی ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا، ماں کا حق، ماں کا حق، ماں کا حق، تو بتایا کہ ماں جو ہے گویا باپ کے مقابلے میں 3 گنا حق رکھتی۔ یہ ایک تشریح ہے ان کی۔ بہرحال ماں باپ دونوں کا حق ادا کرنا چاہیے، خاص طور سے ماں کا حق ادا کرنا چاہیے۔ ایک اور موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں تشریف فرما تھے، ایک شخص آپ کے پاس آیا، اس نے کہا، یا رسول اللہ،
मुझे अपने बाप से शिकायत। क्या शिकायत है भाई तुम्हें? मेरे अब्बा जान जब चाहते हैं मेरे माल में से बगैर पूछे हुए जितना माल चाहे ले लेते हैं, और मैं कमाता हूँ और जितना चाहे खर्च कर देते हैं। वो किसी मामले का फैसला उस वक्त तक नहीं हो सकता है जब तक के दोनों फरीक़े मामला हाजिर ना हों। आपने कहा कि तुम अपने बाप को भी लेकर आओ ताकि मैं उसका नुक्ता नज़र क्या है वो भी जान लूँ, और फिर उसके बाद कोई फैसला दे सकूँ। चुनांचे वो शख्स आया बुलाने पर, उसका बाप, और वो एक बूढ़ा आदमी था, कमर झुकी हुई थी, लाठी टेकता हुआ आया। आपने पूछा, तुम्हारा बेटा ये शिकायत करता है कि तुम उसके माल में से बगैर इजाजत के जो चाहते हो ले लेते हो, तुम्हारा इस पे क्या कहना है, तुम्हारा क्या जवाब? उसने कहा, या रसूलुल्लाह, एक जमाना था जबकि कमजोर था, कम उम्र था, उस वक्त मैं मजबूत था, मेहनत करता था, कमाता था, इससे खर्च करता रहता था मैं, और आज मेरी सूरत हाल यह है कि मैं कमजोर हो गया हूं, मैं बूढ़ा हो गया हूं, ज़ईफ़ हो गया हूँ, कुछ कमाने धमाने के काबिल नहीं हूँ। अब अगर इसके माल में से मैं कुछ लेता हूँ तो इस तरह की शिकायत करता है? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बूढ़े शख्स की इस हालत को देखा तो आपकी आंखों में आंसू आ गए, और फिर उसके बाद आपने कहा, ऐ शख्स, तू और तेरा माल दोनों तेरे बाप के हैं। इस तरीके से बताया आपने बाप का कितना बड़ा हक होता है। मोहतरम नाजरीन, आज हम जिस समाज में रहते बसते हैं, ये मादा परस्ती का, खुदगर्जी का, सेल्फिशनेस का समाज, आज लोग माँ बाप तक का हक अदा नहीं कर रहे हैं। चुनांचे बहुत सी जगहों पर हम देखते हैं कि माँ बाप तकलीफों पे तकलीफें उठाकर, मुसीबतें सहकर, अपना पेट काटकर अपने बच्चों की परवरिश व परदाख करते हैं, तालीम और तरबियत से उनको नवाजते हैं, पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, शादी ब्याह भी कर देते हैं, लेकिन जब वो खुद बुढ़ापे के हुदूद में दाखिल होते हैं तो बच्चे उनको भूल जाते हैं। एक इसी तरह की माँ ने जले हुए दिल के साथ एक बार शिकायत करते हुए कहा, एक माँ बाप 5-10 बच्चों को पाल पोस लेते हैं, लेकिन 5-10 बच्चे मिलकर भी एक माँ बाप को पाल नहीं सकते। कितनी बड़ी ट्रेजेडी है, कितना बड़ा अलमिया है, कैसी मादा परस्ती है, कैसी खुदा फरामोशी है, कैसा नाशुक्रापन है ये। हमारा समाज उस वक्त तक दुरुस्त नहीं हो सकता, सही खतूत पे नहीं आ सकता जब तक के माँ बाप का एहतराम ना हो और माँ बाप का हक पूरे तौर से अदा करने की कोशिश न की जाए। इसी तरीके के और भी बहुत सारे वाकयात हमारे सामने आते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बार आपने कहा, जिस शख्स को उसके माँ बाप दोनों मिले या दोनों में से कोई एक मिले, बाप मिले या माँ मिले, और वो बुढ़ापे की और ज़ोफ़ की हालत में हो, और उनकी वो इस तरह खिदमत न करे कि खिदमत के बदले में उसको जन्नत मिल जाए, तो ऐसा शख्स नाकाक आलूद हो। यानी अगर किसी को माँ बाप मिल जाए, बूढ़े हों, तो उनकी इस तरीके से खिदमत की जाए कि जन्नत लाजिमन मिल जाए, जन्नत लाजिमन मिलेगी, क्योंकि एक शख्स जो माँ बाप की खिदमत करता है, माँ बाप का हक पहचानता है, अच्छा सलूक करता है उनके साथ, उससे इस बात की तवक्को की जा सकती है कि वो दूसरों के साथ भी अच्छा सलूक करेगा, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करेगा, अपने ख़ानदान के बड़े बूढ़ों के साथ अच्छा सलूक करेगा, और अपने रिश्तेदारों के साथ, पड़ोसियों के साथ, आम इंसानों के साथ अच्छा सलूक करेगा, और जिसका रवैया ये हो कि इंतहाई बुढ़ापे, ज़ोफ़ और कमज़ोरी और मुश्किल हालात में वो अपने माँ बाप को भूल जाए और उनकी खिदमत न करे, तो उससे इस बात की तवक्को नहीं की जा सकती कि दूसरों का भी हक अदा कर रहा होगा। तो आज इस बात की ज़रूरत है कि हम अपने समाज को बदलें, समाज के मेयारात को, उसके स्टैंडर्ड्स को बदलें, और इसका आगाज़ सबसे पहले अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने से ही होना चाहिए। एक और मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी अपने बाप के हक से कभी भी आज़ाद नहीं हो सकता है, बाप का हक अदा नहीं कर सकता है। हाँ, आपने एक मिसाल देते हुए कहा, फ़र्ज़ करो किसी शख्स का बाप पकड़ लिया गया, दुश्मनों ने पकड़ लिया, ग़ुलाम बना लिया उसे, और फिर उसके बाद ये बच्चा जाए और अपने बाप को गुलामी के फंदे से निजात दिलाए, इस तरह वो करे तो शायद वो उसका हक अदा कर सकेगा। तो माँ का हक वाकई बहुत बड़ा है, और जब तक हम माँ का हक अदा पूरे तौर से नहीं करेंगे, हम माँ बाप के एहसान का हम पूरा बदला अदा नहीं कर सकते। इससे बात साबित होती है, और इस्लाम ने हमको इस बात की तालीम दी है कि हम बेहतर से बेहतर अपने माँ बाप के साथ सलूक करें। एक और जगह अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि माँ बाप दोनों या दोनों में से कोई एक
अगर बुढ़ापे की हालत को पहुंच जाएं, तो उन्हें उफ तक ना कहो, यानी उन्हें डांटना, उफ छी इस तरह के कुछ अल्फाज तक ना इस्तेमाल करो। उनके आगे एहतराम के साथ अपने कंधे झुका के रहो, उनका एहतराम करो और उनके हक में दुआ किया करो। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ रब इन पे उसी तरह रहम फरमा जिस तरह बचपन में इन दोनों ने रहम व करम के जज्बे के साथ, मोहब्बत और शफ़क़त के साथ मुझे पाला था। नाज़रीन, अब एक छोटा सा ब्रेक लेंगे हम, उसके बाद फिर दोबारा इसी मौजू पर रोशनी डालने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमको इजाज़त दीजिए। काबिल एहतराम नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा हम आपकी खिदमत में हाजिर। गुफ्तगू हो रही थी माँ बाप, उनका एहतराम, उनके साथ हुस्न सलूक और उनके हुकूक। एक और जगह अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि माँ बाप दोनों या दोनों में से कोई एक अगर बुढ़ापे की हालत को पहुँच जाए तो उन्हें उफ तक ना कहो, यानी उन्हें डांटना, उफ छी इस तरह के कुछ अल्फाज तक ना इस्तेमाल करो। उनके आगे एहतराम के साथ अपने कंधे झुका के रहो, उनका एहतराम करो और उनके हक में दुआ किया करो। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ रब इन पे उसी तरह रहम फरमा जिस तरह बचपन में इन दोनों ने रहम करम के जज्बे के साथ, मोहब्बत और शफ़क़त के साथ मुझे पाला था। यानी इंसान को बताया जा रहा है कि तेरे माँ बाप ने बचपन में अपनी सारी मोहब्बतें शफ़क़तें तुझ पे लुटाईं, अब तेरी ये जिम्मेदारी है कि तू भी उनके साथ अच्छा सलूक कर और उनके लिए दुआ खैर कर। एक और बात पर ज़रा गौर फरमाएं, दुनिया में बहुत सारे जानदार हैं, उनके बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन दीगर जानदारों के बारे में आप देखेंगे कि उनके बच्चे पैदा होते ही खड़े हो जाते हैं, रेंगने लगते हैं, चलने फिरने लगते हैं। इंसान के बच्चे को खड़े होने में पूरा एक साल लग जाता है। अगर जानवरों, कीड़ों मकोड़ों वगैरह के बच्चों को उनके पैदा होने के बाद यूं ही छोड़ दिया जाए फिर भी वो जिंदा रह जाएंगे, लेकिन अगर इंसान के बच्चे को छोड़ दिया जाए तो मर जाएगा। ऐसा अल्लाह मियां ने क्यों किया है? ऐसा इसलिए किया है ताकि माँ बाप और बच्चों के दरमियान मोहब्बत और प्यार का एक रिश्ता परवान चढ़े। कोई बच्चा खुद से जिंदा नहीं रह सकता है, माँ बाप की, माँ बाप के सहारे की, उनकी शफ़क़त की, उनके देखभाल की उसको ज़रूरत। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान दीगर जानवरों को कंट्रोल करता है, इंसान सितारों तक और चांद तक कमंदें डालता है, फ़जाओं में प्रवास करता है, कलाओं की तस्खीर करता है, क्यों इंसान के बच्चे को इतना कमज़ोर बनाया गया? ताकि एक बॉन्ड, एक ताल्लुक माँ बाप और बच्चों के दरमियान परवान चढ़े। चुनांचे देखिए कि बच्चा आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ता है, एक दो माह के बाद इस काबिल होता है कि चीज़ों पर निगाहें जमा सके या जिधर आवाज़ है उधर अपना सर घुमा सके। तकरीबन 3 महीने तो उसकी गर्दन को रुकने में ठहरने में लग जाते हैं, फिर वो कुछ पलटने लगता है, फिर उलटने लगता है, फिर कुछ बैठने की कोशिश करता है, यहाँ तक कि अपने पैरों पर खड़ा होने में उसको तकरीबन 1 साल लग जाता है। तो यहाँ हमें याद दिलाया जा रहा है अल्लाह ताला की तरफ से कि तुम्हारे माँ बाप का तुम्हें शुक्रगुजार रहना चाहिए, और जिस तरीके से माँ बाप ने बचपन में मोहब्बत के साथ तुमको पाला पोसा था, तुमको भी उनके साथ वैसा ही अच्छा सलूक करना चाहिए। एक और हमें दुआ सिखाई गई, रब्बिग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यकूमुल हिसाब, ऐ मेरे रब मेरी मग़फ़िरत फरमा, मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा और तमाम साहिब ईमान लोगों की मग़फ़िरत फरमा दे उस दिन जबकि हिसाब कायम किया जाएगा, जबकि हशर का आलम बरपा होगा, जबकि नामा है आमाल अल्लाह ताला के सामने रखे जाएंगे और इंसान के हमेशगी की कामयाबी या नाकामी का जन्नत और जहन्नम का हिसाब होगा। वहाँ भी हमें माँ बाप का हक पहुँचाने की तलखीन की गई। खुद नबी करीम सल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के थे कि आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। मदीने का वाकया है, एक बार ऐसे हुआ कि कोई जंग हो रही थी, एक औरत गिरफ्तार थी, उस औरत ने कहा कि मैं तुम्हारे रसूल मोहम्मद की बहन हूँ। लोगों ने उसको हुजूर की खिदमत में पेश किया, उसने कहा मोहम्मद तू छोटा था,
और मैं तेरी बहन हूँ, शैमा हूँ मैं, शैमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। उस खातून ने अपना सीन उठाया, कहा देख तू छोटा था तो तूने मुझे यहाँ पर काट दिया था अपने दांतों से। तो हुजूर ने वो पुराना जमाना याद किया, आपने आपकी आंखों में आंसू आ गए, आपने कहा कि शैमा तुम अगर चाहो तो मेरे साथ रह सकती हो, अगर तुम वापस जाना चाहो तो मैं इज्जत और एहतराम के साथ दे दिलाकर तुम्हें रुख्सत कर दूँ और तुम्हारे कबीले में भेज दूँ। शैमा ने जो हज़रत हलीमा सादिया की बेटी थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी एक बहन थी, उन्होंने कहा कि नहीं मैं अपने कबीले में वापस जाना चाहती हूँ, तो दे दिलाकर इज्जत और एहतराम के साथ उनको उनके कबीले में पहुँचा दिया गया। तो इससे मालूम होता है कि एक दूध शरीक बहन के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना अच्छा सलूक किया, हुस्न सलूक के साथ पेश आए। जब आप अजमत की बुलंदियों पे पहुंचे हुए थे, जब आपके पास माल दौलत था, इख्तदार था, हुकूमत थी, और जिधर आपकी निगाहें उठती थीं उधर लोग अपने जाने देने के लिए तैयार थे। नबी करीम सल्लम के अगर असली माँ बाप जिंदा होते तो उनके साथ उनका सलूक और भी अच्छा होता। इससे हमें सबक मिलता है कि हमें अपने माँ बाप के साथ बहुत ही अच्छा सलूक करना चाहिए। माँ बाप जब दुनिया से रुख्सत हो जाएं, तब भी उनका हक खत्म नहीं होता है। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आया, उसने कहा या रसूलुल्लाह आपने बहुत सारी बातें बताई हैं कि माँ बाप के साथ कैसे सलूक करें, उनका एहतराम कैसे करें, बुढ़ापे में उनके साथ क्या सलूक करें। या रसूलुल्लाह अगर माँ बाप दुनिया में नहीं हो, इंतकाल कर जाएं, क्या तब भी हम पे कोई उनका हक आयद होता है? आपने कहा कि हाँ उनका हक आयद होता है। उनका पहला हक तुम पे आयद होता है कि तुम उनके लिए दुआ करो और मग़फ़िरत की दुआ करो। एक और हदीस से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब किसी शख्स का इंतकाल होता है तो उसका नामा अमल बंद कर दिया जाता है, किसी मजीद अमल का इजाफा नहीं हो सकता है। लेकिन तीन टाइप के अमल हैं जो उसके नामा अमल में लिखे जाएंगे। अगर उसने सदक़े जारिया का कोई काम किया था जिसका फैज़ लोगों को पहुँच रहा है तो उसके नामा अमल में लिखा जाएगा। नंबर दो, अगर उसने इल्म के फ़रोग़ के लिए कोई काम किया था, इल्म को फैलाया था, अच्छी बातें सिखाई थी, तो उसका सवाब भी उसको मिलता रहेगा। तीसरे, अगर उसकी औलाद सालेह हो और उसके लिए दुआएं मगफरत करती रहे और उसके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करती रहे, उसका सवाब भी उसको मिलता रहेगा। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को जवाब दिया कि अगर किसी के माँ बाप दुनिया में मौजूद नहीं हों, रुख्सत हो चुके हों, तो उस शख्स पर चार किस्म के हकूक आयद होते हैं। पहला हक ये है कि वो अपने माँ बाप के लिए दुआएं मगफरत करता रहे, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करता रहे। दूसरे ये कि माँ बाप ने अगर कोई वसीयत की थी तो उस वसीयत के मुताबिक वो काम करता रहे, उस वसीयत को पूरा करने की कोशिश करे। अब जाहिर है कि एक शख्स की हालत पर मुनसर है, माँ बाप ने कहा कि भाई एक स्कूल कायम कर दो, अगर बेटे के पास पैसे नहीं तो कर नहीं सकेगा, लेकिन जहाँ तक हो सके माँ बाप की वसीयत को उसको पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए। एक और इससे अलग हुक्म यह है कि अगर कोई शख्स को जायदाद छोड़ के जाता है तो वो अपने एक तिहाई माल में वसीयत कर सकता है, किसी स्कूल को दे दो, मदरसे को दे दो, किसी साहब को दे दो, गरीबों में तकसीम कर दो, वो एक अलग चीज़। तीसरी बात आपने ये इरशाद फरमाई कि उनके अज़्ज़ा के साथ सिलाए रहनी करते रहना, यानी अच्छा सलूक करते रहना, माँ बाप के जो भी रिश्तेदार हों उनके साथ अच्छा सलूक करते रहना। और चौथी बात आपने फरमाई कि उनके दोस्तों का एहतराम करते रहना, माँ की कुछ सहेलियाँ हो सकती हैं, बाप के कुछ दोस्त हो सकते हैं, उनके साथ अच्छा सलूक करना। ये भी इंसानियत का शरफ है कि आदमी अपने माँ बाप के दोस्तों का एहतराम करे। चुनांचे सहाबा कराम के वाक़यात में आपको मिलेगा कि किसी का इंतकाल हो गया, किसी के माँ बाप का, तो उनके बुजुर्गों के पास, उनके दोस्तों के पास जाते थे, एहतराम करते थे, देते थे, दिलाते थे। और आप जानते हैं जब इस्लामी सल्तनत एक्सपेंशन के दौर में होती है, नई नई मुहिमात दर्श पेश आती हैं, नए नए मुल्कों पे मुहिमात भेजी जाती हैं, एक्सपेंशन होता रहता है, उस वक्त जिहाद जंग की भी ज़रूरत पड़ती। ऐसे भी हुए कई वाक़यात कि एक शख्स आया और उसने कहा या रसूलल्लाह मैं आपके साथ इस मुहिम पे चलना चाहता हूँ, और उससे पूछने पर मालूम हुआ कि उसके माँ बाप बहुत गमजदा थे। तुमने कहा कि नहीं, तुम्हारा जिहाद यही है कि तुम जाओ और अपने माँ बाप की खिदमत करो। हालात होते हैं, हालात के लिहाज से किसी चीज़ की अहमियत बढ़ती है और किसी चीज़ की अहमियत घटती। तो माँ बाप उनकी खिदमत करना, खासकर बुढ़ापे में, बुढ़ापे के आखिरी हदूद में बहुत ही ज़रूरी है।
آج کے زمانے میں افسوسناک صورتحال یہ ہے، خاص کر مغرب میں ہوتا ہے کہ جس طریقے سے بچوں کے لیے یتیم خانے ہوتے ہیں، اسی طریقے سے بوڑھے ماں باپ کے لیے بھی ان کے بیٹے بیٹیاں ان کو سب چھوڑ دیتے ہیں، کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے، ان کے لیے اولڈ ایج ہوم میں انہیں داخل کر دیا جاتا ہے۔ وہ سال میں ایک بار صاحبزادے یا صاحبزادی انہیں کچھ گلدستہ وغیرہ لے جا کر ہیپی برتھ ڈے ٹو یہ کہہ کر آ جاتے ہیں، یا انہیں کوئی پھولوں کا گلدستہ کسی کے ذریعے بھیج دیتے ہیں۔ یہ بہت ہی غلط طریقہ ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ ماں باپ جب وہ بوڑھے ہو جائیں، افکار رفتہ ہو جائیں، مفید نہیں رہیں، تو ان کو اپنے ہی گھر میں رکھا جائے۔ اور فطری بات ہے، جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کے اندر کچھ کمزوری سے، کچھ ضعف سے، کچھ اچھڑا پن آ جاتا ہے، کچھ بیماریاں ہوتی ہیں، تو ان کا زیادہ سے زیادہ احترام کیا جائے اور ان کے ساتھ عاجزی کا، خاکساری کا، احترام کا رویہ اختیار کیا جائے۔ امید ہے کہ ماں باپ کے احترام اور ان کے ساتھ اچھے سلوک کی جو باتیں ہم نے آپ سے کہی ہیں اور اللہ کے رسول کے احکام کی روشنی میں کہی ہیں، آپ، ہم، ہمارے سارے ناظرین اس پر پورے طور سے عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کا خیر خواہ، ان کا خدمت گزار اور ان کی عزت و احترام کرنے والا بنائے۔ ہم پر، ہمارے ماں باپ پر، سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔